अबे यार, इस पानी को संडे के दिन ही गिरना होता है क्या? हाँ यार, स्कूल जाते वक्त पानी आता ना तो मजा ही आ जाता है। चल गेम खेलते हैं। अबे यार भूख लग रहा है, पहले कुछ खा लेते हैं। मैगी खाएगा? हाँ, पर पैसे नहीं है मेरे पास। अबे पैसे मैं दे रहा हूँ, तू लेके आ। बनाएगा तू? बर्तन तू धोएगा। हाँ। नहीं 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 नहीं, बर्तन तू धोएगा। फिर दे आते पैसे। हाँ यार, धो दूंगा। ये ले। तेरे साइड ज्यादा है। अबे बराबर है, समझा? देखा जाए तो तेरे साइड ज्यादा है। हाँ तो इधर का तू खा, इधर का मैं खाता हूँ। अबे खाना है तो चुपचाप खा, नहीं तो पूरा ले लूंगा, मेरे पैसे से आया है। तू हर बार ऐसे ही करता है। अब रो मत, चुपचाप खा ले। अबे यार